हमारे YouTube चैनल ठाकुर क्रिएशन पे स्वागत है। देखिए इधर हमारे गांव के दो लड़के उधर फंसे हुए इस पेड़ को निकालने के लिए जा रहे हैं। इधर बहुत नदी में बहुत सारा पानी आया और देखिए हिमाचल का मौसम बारिश के बाद का देखिए वो देखिए कितना ज़्यादा पानी है। देखिए इधर से हमारे भाई आते हुए बहुत ही अभी थोड़ी देर पहले पानी आया हुआ है यहाँ पे और देखिए उधर जाके ये रेस्क्यू करेंगे इसका। वो देखिए हमारे भाई देखिए कितना ज़्यादा जोर लगा रहे हैं। आप सभी व्यू देखिए इधर कितना अच्छा व्यू है। कल से यहाँ पर रुक रुक के बारिश हो रही है। देखिए कितना अच्छा व्यू आ रहा है पीछे साइड। जल्दी से हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।